हाउ आर यू ऑल। आई होप आप सब अच्छे होंगे। सो यस, मैं बहुत टाइम के बाद आप लोगों से मिल रही हूँ। तो मैं आज एक क्विक आपको होम रेमेडी बताने वाली हूँ। अगर बच्चे को कोल्ड है, कफ है, तो उससे काफ़ी रिलीफ मिल जाता है बच्चे को। सो चलिए चलते हैं, हम होम रेमेडी देखते हैं। सो मैंने यहाँ पे कोकोनट ऑयल लिया है और ये मैंने 6 से 7 लौंग लिया है। तो आप कोई और भी ऑयल ले सकते हैं, बट मेरे को कोकोनट ऑयल पसंद है इसलिए मैंने कोकोनट ऑयल लिया है। देन उसके बाद हमको क्या करना है, कोकोनट ऑयल को एक बर्तन में डाल के और जो हमने 6 से 7 लौंग ली थी उसको हम इसमें मिला देंगे। तो आप देख सकते हैं ये मैंने इसमें मिक्स कर दिया है, मिला दिया है और इसको थोड़ी देर मीन्स 5 मिनट तक गर्म होने देंगे अच्छे से। ये आप देख सकते हैं लौंग बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म हो चुकी है। देन हम गैस ऑफ कर देंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे जो मेरा ऑयल था ये एकदम नॉर्मल हो गया था, तो इसमें से मैंने जो लौंग है वो हटा दी थी और जो ऑयल है वो हम एक साइड सेपरेट कर लेंगे। तो बच्चे को अगर कोल्ड है तो आप उसके चेस्ट पे और बैक पे लगा सकते हैं हल्का वार्म ऑयल लेके, यही ऑयल लेके। तो इससे काफ़ी रिलीफ मिल जाता है। बच्चा जब रात को सो रहा है तब आप लगा दीजिए उसको, और दिन में 1-2 बार लगाना से उसको बहुत आराम मिल जाएगा। तो मैंने तो ये ट्राई किया है और मेरे को रिज़ल्ट मिला है। आप लोग भी ट्राई करिए और मेरे को बताइए। और जो थोड़े बड़े बच्चे रहते हैं 5 साल के ऊपर के बच्चे, तो उनको आप सेम यही चीज़ देसी घी में डाल के लौंग को गरम करके आप उनको थोड़ा सा पिला भी सकते हैं, तो उससे भी काफ़ी रिलीफ मिल जाता है बच्चों को। सो आई होप आपको ये रेमेडी अच्छी लगी होगी, तो आप भी ट्राई करना और मेरे को ज़रूर बताना। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।